और आपको मौसम के हवाले से बताएं तो फैसलाबाद डिवीजन में शदीद आंधी और तूफान गर्द आलूद तूफान ने फैसलाबाद शहर को अपनी लपेट में ले लिया। शहर में कहीं कहीं हल्की बूंदाबांदी जारी है। चिन्योट शहर और गिरदोनवाह में भी तेज आंधी तेज हवाओं के बायस निजाम जिंदगी बुरी तरह मुतासिर होने लगा। आपको अपडेट कर रहे हैं कि फैसलाबाद डिवीजन में शदीद आंधी और तूफान जारी है। गर्द आलूद तूफान ने फैसलाबाद शहर को अपनी लपेट में ले लिया। शहर में कहीं कहीं हल्की बूंदाबांदी जारी है, जबकि चिन्योट शहर और गिरदोनवाह में भी तेज आंधी और तेज हवाओं के बायस निजाम जिंदगी बुरी तरह मुतासिर होने लगा। आपको अपडेट करें इस हवाले से कि फैसलाबाद डिवीजन में शदीद आंधी और तूफान जारी है। गर्द आलूद तूफान ने फैसलाबाद शहर को अपनी लपेट में ले लिया। शहर में कहीं कहीं हल्की बूंदाबांदी जारी है। चिन्योट शहर और गिरदोनवाह में भी तेज आंधी तेज हवाओं के बायस निजाम जिंदगी बुरी तरह मुतासिर होने लगा। लालिया और शोरकोट में भी गर्द आलूद तेज आंधी जारी है। गर्मी का जोर टूट गया। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे वकास बेग से, जो हमारे साथ फैसलाबाद से मौजूद है। जी वकास, बताइएगा। जी बिल्कुल, एक तरफ बिजली की शदीद लोड शेडिंग और दूसरी तरफ सूरज की गर्मी ने इस दिन भर फैसलाबादियों को सताए रखा। लेकिन अभी शाम के वक्त जो है कुदरत की तरफ से ये तोहफा है कि फैसलाबाद का मौसम जो है वो इंतहाई खुशगवार हो गया है। पहले तेज़ हवाओं के साथ हल्की गर्दआलूद आंधी चली और उसके बाद बारिश के कतरे जो हैं वो फैसलाबाद की मुख्तलिफ शाहराहों पर जो हैं वो गिर रहे हैं। फैसलाबाद के बेशतर इलाकों में हल्की फुल्की बूंदाबांदी का सिलसिला जो है वो जारी है। अगर बात की जाए मौसम के हवाले से तो इस वक्त मौसम जो है वो कदरे खुशगवार हो चुका है और इस हल्की बारिश के बाद गर्दआलूद आंधी में आई मट्टी जो है वो भी इस वक्त बैठ चुकी है। तेज़ हवाओं के साथ मौसम जो है वो ठंडा हो चुका है। दिन भर जिस तरह से गर्मी रही और शहरी परेशान रहे, लोड शेडिंग का सिलसिला जो है वो भी जारी रहा दिन भर, लेकिन इसके बावजूद अब शाम ढले जैसे ही मौसम खुशगवार हुआ है तो शहरी भी जो है वो खुश दिखाई दे रहे हैं। इसके हवाले से अगर बात करें तो दरख्त जो हैं वो इस वक्त बड़ा खूबसूरत मंजर पेश कर रहे हैं। दरख्त जो हैं वो लहलहा रहे हैं इन तेज़ हवाओं के साथ और हल्की फुल्की बूंदाबांदी जो है ये मौसम को मजीद खुशगवार बना रही है। जी, बूंदाबांदी के बायस फैसलाबाद का मौसम खुशगवार हो गया। बहुत शुक्रिया आपका वकास बेग, हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। आपको बताएं कि फैसलाबाद डिवीजन में शदीद आंधी और तूफान जारी। गर्द आलूद तूफान ने फैसलाबाद शहर को अपनी लपेट में ले लिया। शहर में कहीं कहीं हल्की बूंदाबांदी जारी है। चिन्योट शहर और गिरदोनवाह में भी तेज आंधी तेज हवाओं के बायस निजाम जिंदगी बुरी तरह मुतासिर होने लगा, जबकि लालिया और शोरकोट में भी गर्द आलूद तेज आंधी जारी है। गर्मी का जोर टूट गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं इस खबर के हवाले से कि फैसलाबाद डिवीजन में शदीद आंधी और तूफान जारी। गर्द आलूद तूफान ने फैसलाबाद शहर को अपनी लपेट में ले लिया। शहर में कहीं कहीं हल्की बूंदाबांदी जारी है। चिन्योट शहर और गिरदोनवाह में भी तेज आंधी और तेज हवाओं के बायस निजाम जिंदगी बुरी तरह मुतासिर होने लगा है। लालिया और शोरकोट में भी गर्द आलूद तेज आंधी जारी है। गर्मी का जोर टूट गया है। इस हवाले से मजीद बात करेंगे अब्दुल कदीर से, जिन्होंने चिन्योट से हमारे साथ मौजूद है। जी अब्दुल कदीर, बताइएगा क्या सूरत हाल है मौसम की चिन्योट में? जी बिल्कुल, चिन्योट शहर और गिरदोनवाह के इलाकों में तेज़ आंधी के बाद हल्की बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका है, जिसके बायस चिन्योट शहर का मौसम इंतहाई सुहाना हो चुका है। सुबह के औकात में देखा गया कि गर्मी की शिद्दत की वजह से शहरियों को काफ़ी दिक्कत का सामना था, लेकिन अब मौसम सुहाना हो चुका है और आसमान पर स्याह बादलों का राज है और हल्की रिमझिम हो रही है, जिसके बायस शहरियों के बच्चों के चेहरे जो है वो खिल उठे हैं। इस वाले से बात की जाए, गर्मी और हब्स की छुट्टी भी हो चुकी है। इस वाले से शहरियों का ये कहना है कि जब भी ऐसा मौसम होता है तो वो इस मौसम से खासे लुत्फअंदोज़ होते हैं। दूसरी जानिब फेस्को के हवाले से बात की जाए तो बिजली की गैर इलानिया लोड शेडिंग का दौरानिया आज भी जारी है और बारिश और तेज़ हवाओं की वजह से मुतअद्दिद फीडर ट्रिप होने की वजह से जो बिजली है वो मुतअद्दिद इलाकों में गायब हो चुकी है और शहरियों को काफ़ी दिक्कत का सामना भी करना पड़ा है। मामूलात ज़िंदगी मुतासर होने की वजह से शहरियों का ये कहना है कि जब भी ऐसा मौसम होता है, तेज़ हवाओं के बाद बारिश होती है, तो फेस्को का तरसीली निज़ाम जवाब दे जाता है। शहरियों ने मुतालबा किया है कि बारिशों और तेज़ हवाओं के अदवार में देखा जाए तो फेस्को की नाअहली साबित आती है और शहरियों को काफ़ी दिक्कत का सामना होता है। तो शहरियों ने मुतालबा किया है कि फेस्को इंतजामिया को चाहिए कि मौसर तौर पर इकदाम किए जाएँ और बारिशों के अदवार में जो बिजली की गैर इलानिया लोड शेडिंग होती है तेज आंधी के बायस निजाम जिंदगी मुतासिर हो रहा है। बहुत शुक्रिया आपका, हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। आगे बढ़े और आपको बताएं, तेज हवाओं ने फेस्को के नाकिस तरसीली निजाम का पोल खोल दिया। तेज आंधी की वजह से फेस्को के 100 से जायद फीडर स्ट्रिप कर गए। फीडर स्ट्रिपिंग से शहर के बेशतर इलाकों में बिजली की आंख मचोली का सिलसिला शुरू हो गया है। आपको अपडेट करें इस हवाले से कि तेज हवाओं ने फेस्को के नाकिस तरसीली निजाम का पोल खोल दिया।
तेज आंधी की वजह से फेस्को के 100 से ज्यादा फीडर स्ट्रिप कर गए। फीडर ट्रिपिंग से शहर के बेशतर इलाकों में बिजली की आंख मचोली का सिलसिला शुरू हो गया है। इसी पर मजीद बात करेंगे उवैस अली से। जो उवैस बताइएगा। आज बिल्कुल तेज हवाओं और बारिश से फैसलाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी फेस्को का तरक्की निजाम जो है वो बुरे अंदाज से मुतासर हुआ है। 100 से ज्यादा फीडर जो है वो ट्रिप कर गए हैं और फैसलाबाद के जो शहरी इलाके हैं वहां पर भी बिजली की आग मचोली का जो सिलसिला है वो शुरू हो चुका है। फेस्को काम का यही कहना है कि फेस्को चीफ जो है वो बिजली बहाली कामों की निगरानी कर रहे हैं। जैसे ही मौसम बेहतर होगा तो फीडर जो ट्रिप हुए हैं उनको बहाल किया जाएगा, मगर फिलहाल सूरत हाल जो है अब वो इंतहाई खराब दिखाई दे रही है। 100 से ज्यादा फीडर जो है वो ट्रिप कर गए। इस्लामिया फारूकपुर कॉलोनी मिलर टाउन गुलाम मोहम्मदाबाद जंग रोड समुद्री रोड के बेशतर ऐसे इलाके हैं जहाँ पर बिजली की आग मचोली का जो सिलसिला है वो जारी हो चुका है और शहरियों को मुश्किलात का सामना है बिजली की बंदिश की वजह से। 100 से ज्यादा फीडर स्ट्रिप कर गए हैं। बहुत शुक्रिया आपका उवैस अली, हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए।